अच्छा व्यूअर्स, यहाँ पे टाइफून है नंबर 4। ये आपको धुंधला धुंधला नज़र आ रहा होगा। तो बहुत ज़्यादा टाइफून है। ये बोल रहे हैं कि ये लेवल 2 टाइफून है। मैं सिर्फ ये व्लॉग बनाने के लिए बाहर निकल आया क्योंकि फिलिपीन में आज टाइफून है और उन लोगों ने मोबाइल्स पे अलार्म भी, इमरजेंसी अलार्म भेजे हैं। और हर साइड पे देखो वेदर बिल्कुल धुंधला हुआ है। और ये फिलिपीन का जो है ना बड़ा डेंजरस सिचुएशन होता है इस टाइम पे कि जब ये लोग टाइफून का सुन लेते हैं, क्योंकि टाइफून यहाँ पे बहुत ज़्यादा तबाही कर लेता है। तो अभी बारिश भी है और मैं वीडियो भी बना रहा हूँ। अच्छा, ये आपको धुंध वगैरह सा नज़र आ रहा है, धुंधला धुंधला, तो ये टाइफून की अलामत है। और ये बोल रहे हैं कि ये लेवल 2 का टाइफून है। तो ये एक बनाना की ट्रीज़ है, इसके साथ पीछे मैंगो है। तो यहाँ पे सारे लोग अपने घरों पे बैठे हुए हैं। ये देखिए आप, धुंध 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 सा इलाका सारा धुंधला हुआ है।